Hey guys and welcome back to my another वीडियो। तो आज है हमारे साथ BMW 600i। तो इसे मैं सिर्फ रिव्यू करूंगा इसका, क्योंकि भगा नहीं सकता। आप देख सकते हैं गीला रोड है तो काफ़ी ज़्यादा फिसलन वगैरह है, तो सिर्फ चलाएंगे। तो फिर चलिए चलते हैं। तो ये जो आवाज़ सुन सकते हैं आप, एक्सेल का एग्जॉस्ट लगा हुआ है इसमें, और जो चलाने में फील आ रहा है जैसे मैंने 150 चलाई अपनी KTM, और जैसे पुरानी वीडियो देखी थी TNT 300 चलाई थी मैंने, और ये 600 है। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब ऐसा फील आ रहा है आपको कि हल्का सा आप थ्रॉटल देंगे और बाइक भागती जा रही है, 55-56 पे चल रही है, और ये लग रहा है कि मैं कुछ चला ही नहीं रहा हूँ। बिल्कुल हल्का सा थ्रॉटल दे रखा है इसलिए। और ये अभी तीसरा गियर है, और एग्जॉस्ट का आप सुन ही सकते हैं यार, एग्जॉस्ट पैनली इसी के लिए जानी जाती है। भाई 4 सिलेंडर की बात ही अलग है यार, आप कुछ भी कहो, 4 सिलेंडर की टक्कर कोई नहीं ले सकता। और काफ़ी ज़्यादा हैवी बाइक लग रही है चलाने में। बस ये लग रहा है कि चलाते रहो, कुछ बोलो ना। और अगर ये गीली रोड ना होती तो थोड़ा हम भगाते भी, लेकिन भगा नहीं सकते, हम गीली रोड है यार। और बाइक हम पहली बार इतनी सीसी की बाइक चला रहे हैं तो थोड़ा डर लगता है ना, इसलिए हम नहीं भगा सकते। और ओवरऑल अगर मैं बाइक चलाने का कंफर्ट बहुत तगड़ा है, क्योंकि नेकेड बाइक है तो इसमें आपको सीधा पोस्चर मिलता है, झुकना नहीं पड़ता है। तो उस हिसाब से तो बहुत प्यारी बाइक है। ओ भाई साहब, बस बाइक मुझसे कह रही कि भाई तू थ्रॉटल दे, मैं उड़ जाऊंगी। और मेरा वेट भी कम है, इसलिए कुछ और है ऐसा सिस्टम। सच में यार, क्या पीछे स्वाद तो